टिक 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 टिक। चलो चलो चलो। अरे ले राटे बल्लो घुमा नेमड़ी दिया। इसका क्या टायर टूट गया है क्या पिछला, ऐसा लग रहा है मेरे को। आपने 12 की 13 बजा दी जैसे लग रहा है। Yes. चलो चलो टिक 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 चलो चलो। कहाँ जा रहे हो बताओ। इपर चढ़े, इपर इपर देख, इपर यहाँ नहीं, यहाँ जरा। हाँ बड़ू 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 बटानी पल ओटी पे ले जाना है, धीरे धीरे धीरे। हे इन बेटा पाछे घुमा ले जा। घुमाओ घुमाओ, टायर पड़ा पाड़ रही थी साल काट गई। ओ इंजीनियर उतर देख के नीचे काय हो रही होगी। साहब जी हो, बैठो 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 बैठो। अपा तो अब ओटी पे चलाना रोई चल लंबो। तू उड़ दे ये समझ नहीं हटा हटा ऊपर उठ भी रहा है। धीरे धीरे चला, तू जोर मन नरो लगा रही हो, मन ठाणो जा रही है। ओटी ले जा, ओटी ले जा। ओटी ले जा। जाओ बाबा ऊपर जाओ, ऊपर जाओ, ऊपर जाओ। वीडियो बना रही है। चलो बैठो, चलो बैठो।